मेरी कविता का शिश्यक है समय की रीत गंगासी है अमर उजागर पंच स्ट्रंत की अमर कथा चुपी हुई हर कथा में उसकी प्रेते नेती और प्रथा आओ मिलकर आज सुने एक नेवले की कहानी सीखे कैसे बिना सोच के काम में होती हानी किसी गाउं में एतम पत्ती पालक संग रहते थे एक पालतू नेवले को अपना बेटा वे कहते थे यू तो पत्नी दोनों को ही पहुत प्यार करती थी पर नेवले को हिंसक मान कभी कभी डरती थी एक बार वे पानी भरने गई नदी के पास चल पड़ा दम पती नगर को ले बिक्षा की आस ऐसे में एक साब फिशेला आया बालक दसने फन को फुफका रा अपने और दे लगा वो कसने देख साब को नेवला बढ़ गया जान खत्रे में डाल और जब मारा उसने दुष्ट को रक से सुन गया खुदी लाल मालिक के आते ही कहेगा पर आई पहले पत्नी दिन उसका डर से भर गया देखू नेवले पर लगा शयद बच्चा मर गया हाथ में था पानी का मटका नेवले के सर पर दे पटका नेवले को जो उसने मारा स्वर सिधारा वह बेचारा अंदर भागी रोते हुए देखा बच्चे को सोते हुए समझ गई हर बात को लगे कोसने अपने हाथ को बिन सोचे बिन समझे मैंने खोया पुद्र समान जिसने रक्षा की उसकी ही लेली मैंने जान फिर पच्टावे से क्या होगा जो एक बार गई बीत गुजरी बात न फिर बुड़े यही है समेगी रीत थैंक यू फर वाचिंग दिवजोत